अभी ये फर्स्ट सर्विसिंग के बाद पता नहीं कोई ये इशू है या फिर ये नॉर्मल है। जैसे मैं इधर चाबी दे रहा हूँ गाड़ी में अपने, जैसे देखिए बंद करने के बाद भी ये बीप की साउंड, ये बीप की साउंड, और फिर से मैं चाबी दे रहा हूँ तो ये बीप की साउंड आ रही है। ये नॉर्मल है या फिर क्या है, आप ज़रूर बताएं।